दोस्तों, क्या हमें अमरूद सर्दियों के दिनों में नहीं खाना चाहिए? क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं कि सर्दी के दिनों में या फिर जिसे सर्दी या खांसी है उसे अमरूद नहीं खाना चाहिए, क्योंकि अमरूद खाने से और सर्दी या खांसी हो जाती है। लेकिन ये सिर्फ लोगों के द्वारा बनाई गई धारणा है। जिन लोगों को लगता है कि अमरूद का सेवन सर्दी, खांसी या जुकाम होने पर नहीं करना चाहिए, उनको बता दें कि अमरूद में विटामिन सी, विटामिन ए, विटामिन ई, फाइबर, आयरन, कैल्शियम, मैग्नीज और अन्य तमाम खनिज का भंडार है। अगर आप रोज़ाना एक अमरूद का सेवन करते हैं तो ये आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करने का काम करता है और सर्दी और खांसी के प्रभाव से बचाता है। सर्दी, जुकाम और खांसी के समय इसे खाने से काफ़ी आराम मिलता है, लेकिन सिर्फ खांसी के दौरान पक्के अमरूद के बजाय कच्चे अमरूद का सेवन करना चाहिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करें।